शैक्षणिक साहित्याचे वाटप महाराष्ट्र आणि तेलंगणाच्या सीमेवर असलेले हे छोटेसे गाव असून व तेलंगणा राज्यामधील आम्ही नाना सेवाभावी ट्रस्ट गेल्या दहा वर्षापासून समाजातील गरीब व गरजू विद्यार्थ्यांना शैक्षणिक साहित्याचे वाटप करीत आहे आज दिनांक तेवीस जून रोजी जिल्हा परिषद प्राथमिक शाळा गंजगाव येथे अम्मा नाना सेवाभावी ट्रस्टचे संचालक श्रीनिवासराव येल्लुरी यांच्या हस्ते विद्यार्थ्यांना शैक्षणिक साहित्याचे वाटप व मिठाई वाटप करण्यात आले आहे कार्यक्रमाला प्रमुख पाहुणे म्हणून गावचे सरपंच सावित्राबाई माधवराव घाटे अरिप्पाशा पठाण रामराव हिवराळे माणिकराव बासरे बसवंत पाटील खाकुनाथ लगुळे राजू लगुळे ग्रामपंचायत सदस्य वैभव घाटे विनोद पाटील मारुती पाटील इत्यादीची उपस्थिती होती कार्यक्रमाचे सूत्रसंचालन वाघमारे सर यांनी केले तर आभार प्रदर्शन झांपलकर सर यांनी वैभव सह माझा महाराष्ट्र ब्युरो न्यूज नांदेड आहे एक ट्रस्ट अभी चालू करके दस में 2010 दस में चालू करे ये ट्रस्ट प्रोग्राम कौन सा कौन सा कर रहा बोले तो अपन वो गांव में वाटर प्लांट ड्रिंकिंग वाटर प्लांट लगा रहा और कुछ वो स्कूल्स में मेन स्कूल्स में वो बच्चों को वो प्लेट्स दे रहा अभी उसका हेल्थ के वास्तु हेल्थ का अवेयरनेस प्रोग्राम दे उसका और हेल्थ कैंप लगा रहा डेंटल तो का भी, भी उसका वो प्रोग्राम लगा के वो कर रहा हूँ उसका स्कूल में वो बच्चन को क्या क्या होना वो अपना ट्रस्ट से अपना सेवा जैसे से वो सेवा कर रहा हूँ यहाँ अपना तेलंगाना में और महाराष्ट्र में भी कर रहा हूँ अभी ये ट्रस्ट का अम्माना अम्माना ट्रस्ट नाम कैम लगाए बोले तो आजकल माँ बाप का वो अच्छा उसका लास्ट उसका पिक्चर में कोई भी उसको नहीं देख रहा उसका लाइफ में कोई भी उसको अच्छा नहीं देख रहा बोल के मैं उनका इसका लाइफ में कोई सभी माम बाप का वो देखना बोल के हमें भी याद करना बोल के मैं अम्मा नाना कष्ट बोल के उसका उसका वो नाम लगाया मैं सबको बोल रहा क्या बोले तो अपना माम बाप बोले तो अपना को दैविक दिखे तो भगवान है రోజ దగ్గర భగవన్వా మరే తక్కువా భాగ్యేగా బో కానీ జిందగీ బ ప్రాపర్టీ లాఫ్ బచే పడా సభ జా ఓ ప్రాటి దేలా సభీ దే లాస్ట్ మేకా జనావి రస్తే చూడలే రోడ్ పేరు లేడక నీచే చూడలేసా నీ కాస్తూ మేనా సో క్యా కస్టే మైలా భగవన్ బా వే బ్రేక్ పున వేట